हेलो फ्रेंड्स, 100% इलाज चैनल पर आपका स्वागत है। दोस्तों, ये चैनल आयुर्वेद के प्रशिक्षित लोगों द्वारा चलाया जा रहा है, इसलिए इस चैनल पर आपको मिलते हैं हर तकलीफ के 100% सफल इलाज। दोस्तों, आज के इस एपिसोड में मैं आपको खांसी का एक ऐसा नुस्खा बनाना बताऊंगा जिसे लेने से एक बार में ही खांसी में ज़बरदस्त फायदा हो जाता है और खांसी ठीक हो जाती है। खांसी के लिए नुस्खा तैयार करने के लिए अजवाइन, मुलेठी और काली मिर्च, इन 3 चीज़ों की ज़रूरत पड़ेगी। मुलेठी पान की दुकान पर आसानी से मिल जाएगी। आपको 1 कप पानी में 2 चुटकी अजवाइन, मुलेठी का एक छोटा सा टुकड़ा और 7 काली मिर्च डालकर ढककर पानी को अच्छी तरह से उबालना है। 4-5 मिनट तक इसे उबालकर फिर छान लेना है। इस तरह अजवाइन, मुलेठी और काली मिर्च का काढ़ा बन जाएगा। दोस्तों, अजवाइन को पेट की बीमारियां और बॉडी में होने वाले दर्द को ठीक करने के लिए खूब जाना जाता है, लेकिन इसके अलावा अजवाइन खांसी जुकाम के लिए भी बेहतरीन दवा है, ये शायद ही कोई जानता है। इसी तरह मुलेठी भी खांसी के लिए नेचर की दी हुई एक बहुत ज़्यादा ताकतवर नेचुरल दवा है। बॉडी में मौजूद किसी भी तरह के इन्फेक्शन को या विष को खत्म करने में काली मिर्च का कोई जवाब नहीं है। ये तुरंत विषैले पदार्थों को बॉडी से बाहर निकाल देती है। इस कारण खांसी के लिए ये काढ़ा गोली से भी तेज असर दिखाता है और इसमें कोई हानिकारक केमिकल्स भी नहीं है। आपको इस काढ़े को बनाकर रात को सोते टाइम गर्म गर्म ही पीना है। हमने ऐसा देखा है कि इस काढ़े को रात को पीकर सो जाएं तो सुबह उठने पर खांसी या तो बिल्कुल ठीक हुई मिलती है या फिर बहुत ही कम यानी न के बराबर रह जाती है। अगर थोड़ी बहुत खांसी रह जाए तो इसे फिर से रात को बनाकर पीकर सो जाएं, अगले दिन तक खांसी ठीक हो जाती है। आप खांसी के इस नुस्खे को आज ही यूज करके देखिए, आपकी खांसी बिल्कुल ठीक हो जाएगी। आप हेल्दी और हैप्पी रहें, इन्हीं विशेष के साथ आपसे विदा लेता हूं। अगले वीडियो में आपसे फिर मुलाकात होगी। दोस्तों, हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और फिर इस बेल आइकन को क्लिक कीजिए जिससे हमारा नया वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंच सके।